सब्सक्राइब कीजिए हैकर प्रवीण आइंस्टाइन चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने वाटर हीटर बना रखा है। अगर आप भी ऐसा बनाना चाहते हैं तो मैंने जो स्टेप्स दी रखी थी आप वहाँ से उसको बना सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी प्रोसेस है, तो उसको अभी बना सकते हैं। दरअसल मुझे ये क्लास में दिया गया था ये प्रोजेक्ट द्वारा, तो मैंने सोचा चलो यार वाटर हीटर के बारे में बनाया। हम सब जानते हैं कि हमें भी कुछ खोज करने की उम्मीद होती है, तो हम भी कुछ ऐसा चाहते हैं कि हमारे फ्यूचर में भी हम कोई खोज करें। तो इसी वीडियो पे हम आपसे बताने जा रहे हो, जैसे कि आपने थंबनेल में आपने देखा होगा, क्लिक कर दिया होगा कि हाउ टू मेक वाटर हीटर एट होम। तो भाई आप सोच रहे कि यार स्पून से कैसे वाटर हीटर बनाया जाए, तो इसी प्रोसेस में आपको वीडियो में बताऊंगा कि कैसे हम वाटर हीटर बना सकते हैं एट होम बड़ी ईजिली तरीके से। तो दोस्तों बता दूं कि आप सोच रहे हो कि यार सॉफ्टवेयर बनाने वाला आदमी अचानक से ये वाटर हीटर कैसे बना रहा है। तो मैं बता दूं कि फॉर द नॉलेज कि मेरे क्लास में ये एक्टिविटी दी गई थी कि चलो यार वाटर हीटर बना जाए। मैं खुद सोचा, इससे क्या है कि मैम ने मुझे, जो मेरी क्लास टीचर है फिजिक्स पढ़ाती है, उन्होंने मुझे बोला क्या कि कोई प्रोजेक्ट बनाओ। तो मैंने सोचा चलो वाटर हीटर के बारे में बनाया जाए। इससे क्या है कि फ़ायदा होगा कि मेरा चलो यूट्यूब में भी लोग व्यूअर्स लोग देखेंगे और मैं क्लास में भी सबको दिखा पाऊँगा। तो इसी चीज़ में मैं बनाया हूँ। मैम मैं चाहता हूँ कि आप ये वीडियो को पूरा देखें, ज़्यादा नहीं, मेरे ख्याल से 10-11 मिनट का वीडियो होगा। आई होप कि आप मुझे उतना टाइम दे सकते हैं। तो सब बनाने से पहले मैं आपको छोटा सा सबसे नीड्स जिसकी ज़रूरत पड़ेगी उसके लिए आपको चाहिए 1 बॉटल चाहिए, जो छोटा सा बॉटल आता है, कोई से भी आप ले सकते हैं। मैं उन व्यूअर्स को बता रहा हूँ जो मेरे वीडियो को जो क्लिक कर रहे हैं वो देखना चाहते हैं कि भाई कैसे बना जाए, उन लोगों के लिए। तो उसके लिए आपको बॉटल चाहिए, दूसरे जो चाहिए वो आपको कॉपर वायर की ज़रूरत पड़ेगी। फिर आपको कॉपर वायर हो जाएगा, फिर आपको स्पून 2 स्पून की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद फिर आपको सोल्डिंग आयरन की ज़रूरत पड़ेगी, फिर सोल्डिंग वायर की ज़रूरत पड़ेगी, और छोटा सोल्डर पेस्ट जो होता है उसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। आपको छोटा सा जो ढक्कन होता है, गोल सा भी, कोई से भी सर्कल शेप का हो, उसकी आपकी ज़रूरत पड़ेगी। तो इतना होने के बाद आप स्टार्ट कर सकते हैं वीडियो बनाना। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रवीण और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हैकर प्रवीण आइंस्टाइन के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं कि ये मेरे पास सबसे सामान है। ये 2 स्पून है, आपके पास एमसील होना चाहिए और एक ठो बॉटल होना चाहिए करीब इतना। आप देख सकते हैं, आप ध्यान से देख लिए बॉटल, मैंने इसको काटा था, तो आप इसको देख सकते हैं। और उसके लिए आपको एक कैंची चाहिए और एक ठो कोई सा भी ढक्कन हो वो आप काम चला सकते हैं। और उसके लिए आपको सोल्डिंग वायर चाहिए और सोल्डर जो भी वायर चाहिए उसके लिए। और आपके पास कॉपर का ये वायर होना चाहिए और एक ठो प्लग होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, अब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ बनाना। तो आपके पास ये ढक्कन में लेके ये जो बॉटल है इसको आपको ऐसे करके मार्कर से मार्क कर लेना है, जो कि ये एक गोला में हो जाएगा। फिर उसको आपको काट लेना है। तो ये मेरे पास ये बॉटल है। बॉटल में आपको पहले क्या करना होगा, यहाँ पास आपको 2 कट लगाना पड़ेगा, क्योंकि ताकि जो है हमारा जो स्पून है अच्छी तरह से इसमें फिट हो जाए। तो देख सकते हैं कि इसमें आपको ऐसे करके फिट करना पड़ेगा। तो फिट करने से पहले हम आपको इसको सेट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कि जो मैंने कट किया था उसको मैंने इसमें निकाल लिया है। तो आपको भी वैसे ही निकाल लेना होगा। तो और इसको मैंने इसमें ऐसे करके फिट कर देना है। तो ठीक है, तो ऐसे फिट करने के बाद अब मैं इसको चम्मच लगा देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने अपना कट लगा दिया है। इसमें ऐसा कट लगाना है जिससे आपको चम्मच के शेप में आ जाए। वो चम्मच आपके हिसाब से कि आपको कैसा चम्मच लगाना है। तो यहाँ पर मैं जल्दी लगा देता हूँ मैं। फिर इसके करने के बाद आपको इसके शेप में लाना है। फिर इधर भी आपको इसमें कट लगा देना है। तो चलिए मैं इसको सेट कर देता हूँ। तो देख सकते हैं कि ये ऐसे आपको कुछ दिखने लग जाएगा।
ठीक है। तो देख सकते हैं कि यहाँ मैंने एमसील का मतलब पेस्ट बना लिया है। इसमें क्या करना है, जो भी आपका जो ये लेयर है आपको कॉर्नर पे आपको एमसील लगा देना है। ठीक है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पास मैंने जो एमसील को पूरे यहाँ पास लपेट दिया है। अब आपको चम्मच के किनारे किनारे भी जहाँ आप कट किए थे वहाँ पर भी आपको इसमें लगा देना है। तो इसमें क्या करना है, आपको पूरा जो भी है वायर इसमें लपेट लेना अच्छी तरह से कि ताकि ये निकले ना। इसको आपको दोस्तों पूरी तरह से लपेट लेना है। उसको आपको उसमें स्पून में आपको क्या है उसमें टच होना चाहिए। तो नहीं होगा तो इसमें क्या है करंट पास नहीं होगा, तो इसमें हमें करंट पास करवाना है इसमें। तो ये पहला प्रोसेस हो गया। अब हमें दूसरा प्रोसेस करना है इसमें। जैसे हम पहला का किए थे वैसे हम दूसरा का भी वैसे करेंगे। तो वैसे तो आप सब जानते ही होंगे, तो इसमें आपको मैं बता दूं जिन लोगों को नहीं पता होगा, इसमें मैं अपने क्लास में की बात नहीं कर रहा हूँ। इसमें मैं उन व्यूअर्स की बात कर रहा हूँ जो ये सीखना चाहते हैं कि भाई ये बनता कैसे है। इसका क्लास में तो मेरे से सब ज़्यादा जानते ही हैं सब। तो देख सकते हैं कि यहाँ पास मैंने पूरा जो वायर है वहाँ पास मैंने लगा दिया है। फिर वायर लगाने के बाद आपको क्या करना है, जो कि अब नेक्स्ट स्टेप जो आता है वो होता है अब उसका बैक साइड पे लगाना है, जो कि हमारा मेन वाला काम है। तो इसमें क्या है, जो फिर इसके बाद आपको इसमें फिट करना है। ये वाला जो मैंने ढक्कन जो काट के रखा था ऑलरेडी, इसमें जो क्या है आपको इस पर चिपका देना है। ठीक है। तो देख सकते हैं कि ये जो है पूरा चिपक गया है। फिर आप किसी से चिपकाया, फेविक्विक से चिपकाया, आप टेप लगा दिए। यहाँ पर मैंने फेविक्विक यूज़ किया। अभी जो ढक्कन जो है इसमें आपको होल कर देना ताकि इसमें जो वायर है जो लग जाए। अब फिर इसके बाद क्या करना है, जो दो वायर है इसको ढक्कन के बीच में वो जो होल हम लोग किया था, आप चाहे तो सोल्डिंग वायर से कर सकते हैं, किसी भी चीज़ से मेटल से की वजह से आप गोल भी जो भी आकार का हो उसे आप लगा सकते हैं। तो इसको करने के बाद आपको इसमें लगा देना है, फिट कर देना है। मैंने टायर लंबा लिया है, मुझे लगता है इसमें मुझे ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है। और जो ढक्कन है आपको इसमें फिट कर देना है। इसमें आपको पूरा टाइट कर देना है। तो देख सकते हैं कि ये जो पूरा इसमें टाइट हो गया है। अब लास्ट जो स्टेप बचता है उसमें आपको प्लग पे फिट करना है। ठीक है। तो चलिए प्लग पे फिट करते हैं। प्लग में फिट करने के लिए खोलना पड़ेगा। तो आप अच्छी तरह जानते हैं इसको कैसे प्लग में फिट करते हैं, इतना तो नॉलेज होना ही चाहिए सब लोगों को। तो हमने जो है वो वायर लगा दी है। अब इसको फाइनली जो है हमें टाइट करना है। टाइट करने के बाद देख सकते हैं कि ये बहुत मजबूत हो गया है। तो देख सकते हैं ये निकल नहीं रहा है। ठीक है। अब जो लास्ट प्रोसेस आता है ये वर्क करता है कि नहीं, तो चलिए देखते हैं। मैंने बना दिया है। अब इसको थोड़ा देख लेते हैं कि इसमें लाइन आ रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं आप देख सकते हैं यहाँ प्लग है, आपको दिख रहा होगा। तो थोड़ा जूम की देख करा देता हूँ। ठीक है। तो यहाँ बस मैं प्लग जो है लगा देता हूँ। तो प्लग लगने के बाद मैं आपको दिखा दूँ कि इसमें जो करंट आ रहा होगा। तो मैं पास में था तो कैमरा मैन से को थोड़ा दिखाएं जूम को। तो देख सकते हैं इसमें लाइन आ रहा है। ठीक है। तो एक तो ये होता है कि एक तो लाइन आ रहा है, एक तो दूसरी जो है अर्थिंग वायर होती है। तो अगर जब भी आप इसको चालू करोगे तो इसमें मतलब आपको ये स्टार्ट हो जाएगा। और जब इसको पानी में डालोगे तो ये उबलने लग जाएगा। कम से कम आपको उसको 5 से 10 मिनट इसको आपको रखना होगा। तो जैसा कि देख सकते हैं इसमें लाइट दिख रहा है। ठीक है। तो चलो आप इसको देखते हैं पानी में ट्राई करके। तो देख सकते हैं कि हमारा जो है वाटर हीटर ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। और देख सकते हैं इसमें थोड़ा भाप निकलना स्टार्ट हो गया। मैंने यहाँ से प्लग कर दिया है। ठीक है।
तो आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें कुछ आपको भाप जैसा दिख रहा होगा। मैं चाहता हूँ कि और पास करें, तो अभी इसमें बहुत करंट होगा, तो ये मतलब उबल रहा है। आपको कैमरा का उतना अच्छा नहीं हो रिकॉर्डिंग हो पा रहा, तो इसलिए आपको थोड़ा दिख नहीं रहा। अगर ध्यान से अगर देखें तो इसमें थोड़ा भाप निकल रहा होगा इसमें, ठीक है। तो जैसा कि जानते हैं कि जो मैंने वाटर हीटर बनाया था, बहुत ही इजी प्रोसेस से बनाया था, वो भी स्पून के द्वारा। तो वैसे ये खोज तो बहुत पहले ही हो चुका था, तो मैं सिर्फ सोचा कि चलो फिर से चलो इसको मैं बना दिया जाए और आपको मनोरंजन दिया जाए। तो वैसे भी मुझे ये प्रोजेक्ट मिला था, प्रोजेक्ट में कुछ भी बना सकते हैं, वाटर हीटर हो जाए कुछ भी हो। तो मैंने चलो वाटर हीटर बना। और मेरे साथ दोस्त थे, उसका नाम है यश शाह, वो भी मेरे साथ सम्मिलित है। मैं चाहता हूँ कि उसको भी आप मार्क्स दें, क्योंकि हम दोनों ने एक साथ ही ऐसा डिसाइड किया था। और श्रीराम भाई, अगर तो देख रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। वो पहले से पूछ लेना, सब्सक्राइब करिए आगे। दोस्तों मैं बता दूं कि मैं फिजिक्स में उतना कमज़ोर नहीं हूँ, लेकिन उतना होशियार भी नहीं हूँ। तो मैं बता दूं कि मेरा फिजिक्स में उतना अच्छा मार्क्स भी नहीं आता है, लेकिन एक बात जरूर कहता हूँ, मेरा फिजिक्स का मार्क्स भले कम हो सकता है, लेकिन फिजिक्स का पाया हुआ ज्ञान कभी कम नहीं हो सकता। तो मेरा फिजिक्स का जारी रहेगा। इसी बस मैं बताना चाहता था कि कोई भी इंसान अगर कुछ ठान लेता है तो उसे कभी कोई चीज़ उसको रोक नहीं सकती। तो इसी बेस में मैंने सोचा था, अपना लक्ष्य था मेरा भी, आप ही का लक्ष्य होता होगा। तो इसी लक्ष्य मेरे वीडियो देख के आप खुश हो गए होंगे। आप आप मुझे अच्छा मार्क्स शायद देंगे आप मुझे इस वीडियो देख के। मैंने इस वीडियो के लिए वाकई बहुत मेहनत की थी, आप देख ही सकते हैं। इतना मैंने कुछ चीज़ किया, व्यवस्था किया इस वीडियो बनाने के लिए। और मेरे साथ जो है यश साहब भी, वो भी बोलते थे कि हाँ तू भी मुझे रख ले, तो मैंने भी उन्हें रख लिया था। तो भाई व्यूअर्स लोग जो आप देख रहे हैं, प्लीज़ आप मैम से गुजारिश कीजिएगा कि मुझे अच्छा मार्क्स दे इस वीडियो पे। मैं चाहता था कि मैं क्लास में आके बना दूँ, लेकिन मैं सोचा कि चलो यार वीडियो के द्वारा बनाया जाए, इससे भी दो फायदे होंगे। या तो मुझे बहुत सारे व्यूअर्स मिलेंगे, भाई यूट्यूब है तो कुछ तो फ़ायदा होना चाहिए, तो इसीलिए तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर ही दीजिएगा, ताकि हम ऐसी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस आपके पास पहुंचाते रहे। और एक खास बात दोस्तों, अगर आपके क्लास में अगर कोई टीचर अगर बोलता है भाई बनाने के लिए, तो आप कमेंट में लिखिए, मैं वही वीडियो आपसे बना दूँगा।